मैंने जिंदगी को आसान बना लिया, ज़र्फ़ को वसी कर लिया। जो साथ चलता रहा उसको रोका नहीं, जो रुक गया उसे साथ चलने को कहा नहीं। शिकवे शिकायतें कम कर दी, जिसने हाथ बढ़ाया उसे थाम लिया, और जिसने दामन छुड़ाया उसे खुदा के हवाले किया। उससे वजह ना पूछी, लोगों से उम्मीदें लगाना छोड़ दी, मिलना जुलना कम करते करते ख़त्म कर दिया। ख्वाहिशें मुख्तसर हो गईं और इस तरह ज़िंदगी आसान हो गई।